वो खांसी है, खुश्क खांसी है जिसकी बड़ी तकलीफ़ होती है, तो उसके लिए नोट कर लें आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये आयत करीमा 41 टाइम दो जो है लौंगों के ऊपर दम करनी है। दो लौंगों पे दम करके वो दोनों लौंगे मुंह में रख लेनी है। गालों के अंदर जो है दाएं बाएं गालों के अंदर उसको जो है वो मसूड़ में फंसा लें, तो उसका हल्का हल्का जो है उसका रस जो है ना वो हालत में उतरता रहेगा। तो रोज़ाना दो लौंगों पे 41 मरतबा जो है ये दम करें आयत करीमा और मुंह में रख लें। अव्वल आखिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लें। किसी भी किस्म की खांसी होगी, खुश्क खांसी हो या तर खांसी हो, बहुत मुजर्रब है और ये 11 दिन आपने अमल करना है। इंशाअल्लाह 11 दिन में खांसी से आपको निजात हो जाएगी। जी।